बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप देख रहे हैं सारा टीवी यूट्यूब चैनल। मैं हूं मोहसिन के। दोस्तों अगर आप लोगों की EFI गाड़ी पटाखे मार रही है, ठीक है, या मिसिंग कर रही है, तो ये आप लोगों ने करंट चेक करवाना है गाड़ी का। पहले नंबर पे आपने करवाना है टाइमिंग सेंसर। बलिनो गाड़ी है, सुजुकी लियाना गाड़ी है, करोला गाड़ी है, कोई भी गाड़ी है आपकी, तो EFI गाड़ी आपने टाइमिंग सेंसर लाजमी साफ़ करवाना है, उसको खोलना है, ठीक है। टाइमिंग सेंसर जो होता है उसको खोलना है, उसका ग्रिप वाश करना है, ठीक है, और उसके बाद उसको सेंसर को वाश करके लगाना है। दूसरे नंबर पे जो हेड वाली केम के ऊपर सेंसर होता है, वो सेंसर आप लोगों ने खोलना है, ठीक है। खोल के उसको WD-40 स्प्रे से वाश करना है, वाश करके लगाना है, ठीक है। उसके बाद आपने देखना है कि प्लग लीक तो नहीं है, गाड़ी के प्लग लीक हैं, ऊपर वाली हड्डी है जो होती है जो प्लग की, उस जगह से अगर लीकेज है तो प्लग चेंज करने हैं, ठीक है। प्लग टेस्टर लगवाना है, प्लग टेस्टर से चेक करवाएं। अगर वो पूरा काम नहीं कर रहे तो आपने अपने प्लग चेंज करने हैं। और दूसरे नंबर पे जो इग्निशन कोयल होती हैं, प्लग वाली कोयल जिसको बोलते हैं देसी ज़ुबान में, वो प्लग वाली कोयलें आपने लाजमी चेक करवानी है, ठीक है। प्लग वाली कोयल के अंदर भी फॉल्ट हो सकता है, ठीक है। ये आपने करंट के फॉल्ट जो है, कोई ग्रिप लूज़ है, कहीं से वायरिंग ख़राब है थोड़ी बहुत, तो ये आपने लाजमी चेक करवानी है, फिर आपकी गाड़ी पटाखे मारना छोड़ेगी। किट्स में ऐसा कोई इतना बड़ा मसला नहीं होता जिससे पटाखे मारे गाड़ी। जब एक्सीलेटर दबाएं तो गाड़ी पटाखा मार जाए, ये ज़्यादा करंट का मसला होता है। और किट के अंदर इतना ज़्यादा मसला नहीं होता। किट के अंदर तो थोड़ा बहुत मसला होता है, वो आप किट वाश भी करवा लें तो फिर भी आपकी गाड़ी पटाखे मारना नहीं छोड़ेगी। ज़्यादातर कोयल और जो टाइमिंग सेंसर है इसका मसला होता है। तो अक्सर मुझे कॉलें आती रहती हैं भाइयों की, मैंने सोचा चलो मैं इसके ऊपर थोड़ी सी वीडियो बना देता हूँ ताकि आप लोगों को पता चल जाएगा। लाजमी ये काम लाजमी करवाना, किसी अच्छे इलेक्ट्रीशियन को चेक करवा लेनी है अपनी गाड़ी, तो इंशाल्लाह ये मसला हल हो जाता है। और दूसरे नंबर पे थोड़ा सा एयर क्लीनर वाला जो एयर का मसला होता है वो थोड़ा बहुत होता है, मतलब वो एयर ज़्यादा जा रही हो तो गाड़ी को गैस पूरी नहीं जाती तो गाड़ी मिसफायर करती है, पटाखा मारती है, ठीक है। तो ज़्यादातर मसला करंट का होता है। पहले अपने करंट वाले फॉल्ट ठीक करवाएं, फिर इंशाल्लाह आप लोगों की गाड़ी बिल्कुल ओके हो जाएगी, एवरेज भी ठीक आएगी। अगर गाड़ी पटाखे मार रही है तो गैस खोल देते हैं तो गाड़ी पटाखा मारना छोड़ देती है, लेकिन गाड़ी की एवरेज नहीं आती, ठीक है। गैस ज़्यादा जाती है तो पटाखे मारना छोड़ देती है, तो एवरेज नहीं रहती गाड़ी की। इसलिए बेहतर है आप अपना करंट वाले फॉल्ट दूर करवाएं और गाड़ी की वायरिंग ठीक करवाएं, ठीक है। इग्निशन कोयल अच्छी डालें और अच्छी किस्म की इस्तेमाल करें, ठीक है। टाइमिंग सेंसर साफ करवाएं। दोस्तों आप देखें सारा टीवी चैनल। मैं हूं मोहसिन गिल। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए दोस्तों ओके, अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा।